हाँ हाँ। किरण जी माहेश्वरी एक ऐसा व्यक्तित्व है जिसकी राष्ट्र को भी जरूरत है, धर्म जगत को भी जरूरत है और माहेश्वरी समाज को भी जरूरत है। बिल्कुल गुरुजी। ऐसे हाँ महापुरुषों, ऐसे महान विभूतियों के लिए ब्राह्मण भी कामना करते हैं, सभी ब्राह्मणों और हम सब प्रार्थना करते हैं। हमारा व्यक्तिगत परिचय मिलान तो है नहीं, मगर आप जैसे भक्त हृदय जब उनके लिए बोलते हैं तो कुछ कारण होता है। और वैसे उनका नाम तो हमने सुना है, जाना है, बहुत ही विभूति है, धर्ममय है, बिल्कुल। धार्मिक व्यक्ति है। तो उनके दीर्घायु के लिए पहले राजा महाराजाओं के लिए भी संतों महात्माओं ने प्रार्थना की है। तो ऐसे परिवार के लिए आदरणीय बाबूजी सत्यनारायण जी और किरण जी के संपूर्ण परिवार के लिए महादेव जी के चरणों में हम तो क्या कर सकते, प्रार्थना है। और प्रार्थना जैसा इस संसार में कोई बड़ा शस्त्र नहीं है। हाँ तो ऐसी हाँ। प्रार्थना करते हैं, शीघ्रता दीदी का मंगल हो और मंगलमय जीवन प्राप्त हो। बिल्कुल, धर्म और राष्ट्र, समाज, सभी के लिए उनका बहुत वो है। बहुत बहुत बड़ा और समय समय पे वो आवाज उठाती रही हैं, इवन धर्म के लिए भी अलग से वो आवाज उठाती रही हैं। हाँ हाँ। धर्म धर्म एक एक मात्र धर्म, तिला टक्का और माला करना यही धर्म नहीं, राष्ट्र सर्वोपरि है उनके लिए। राष्ट्र धर्म का निर्वहन करती है वो। हाँ हाँ। उनके बारे में हमने यूट्यूब वगैरह में पढ़ा तो एक शिक्षण की श्रेष्ठ महिला है। हाँ शिक्षा हाँ। आज के संसार में शिक्षा एक व्यंग बन गया है। तब वो एक शिक्षा को एक अच्छी तरह से संस्कार के साथ शिक्षा कैसे प्राप्त हो, और शिक्षण ही राष्ट्र को उन्नत गति की ओर ले जा सकता है, ऐसा उनका स्पष्ट मानना है। बिल्कुल। हाँ। एक बड़ी विभूति है और भगवान के चरणों में सदैव प्रार्थना करते हैं, बस उनको दीर्घायु भगवान प्रदान करे और इस पांडेमिक से उनको बाहर लाए। हाँ, बस यही प्रार्थनाएं जो है वो बिल्कुल वहाँ पे काम करेंगे। हाँ हाँ। ऊपर तक पहुंचती है, भगवान सुनते हैं। हाँ। और विधि विधान से प्रार्थना होती है तो भगवान अवश्य सुनते हैं और मंगल की कामना करते हैं। भैया बिल्कुल। ओम नमः शिवाय। हाँ, प्रणाम गुरु जी। ओम नमः शिवाय।